देखो मैं क्या पकड़ कर लाई हूँ। क्या सच में अभी आती हूँ। अबे रीना की बच्ची, ये तो मेरा पालतू बतख है। ये तुम्हें कहाँ मिला? और तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बतख को लाने की? अरे मीना, मुझे नहीं पता था ये तुम्हारा बतख है, लेकिन अब पता चल चुका है तो जा रही हूँ। बाय बाय। अबे चुट्टी, दम है तो वहीं पर रुक जा। अच्छा ठीक है, इतना तुम कह रहे हो तो रुक जाती हूँ। अरे ये क्या लगता है, मुझे प्लान बी अपनाना पड़ेगा।哎呦我的妈！